I mean, I feel like if you just get outside more, you'll enjoy it more here. Oh. So instead of like more around like big buildings, you have more like outside the wilderness. Oh, wow, that is so cool. सो हाय गाइस, आज मैं लेके जा रहा हूँ नानी को फार्म्स ऑफ यूएस। तो वहाँ पे पॉपुलर है पीच पिकिंग। अगर आपने गाना सुना होगा पीचेस बाय जस्टिन बीबर, सो उसमें पता ही है कि लाइक पीचेस आर वेरी पॉपुलर इन जॉर्जिया। सो आई वांट टू एक्सपीरियंस दैट टुडे। आई विल बी पिकिंग पीचेस, जो भी फ्रूट्स होंगे वहाँ पे पिक करेंगे। रास्ते में ब्लॉग नहीं कर पाया, सो वी हैव कम आउट ऑफ एटलांटा अराउंड 40 मिनट्स ड्राइव टू जंगल्स ऑफ जॉर्जिया। तो ये शायद गांव का नाम है मैकडोनो, या आई थिंक इट इज मैकडोनो। एंड यहाँ की स्पेशलिटी ये है कि यहाँ पे फार्म्स ही फार्म्स हैं। अब तक तो नहीं दिखे मुझे, आई थिंक होपफुली पहुँचने के वक्त आ जाए। या दिस ग्रेवयार्ड इज सो प्रिटी। $250,000, which is so cheap from Atlanta standards. चलना बहुत पड़ सकता है नानी, रेडी रहना। Wow, this farm is actually really pretty. I'll run it here. पानी देना। एंड रास्ते में आई पिक अरिंदर फ्रॉम नॉर्थ अपार्टमेंट, जो अपने अपार्टमेंट पहले से देखा हुआ है। या दैट्स एन एनिमल फार्म। आई थिंक वो फार्म्स हैं। कुछ पता चला कि कहाँ पे पिकिंग कर सकते हैं? सर यहाँ पे यू पिक है, मतलब बास्केट लोग एक बास्केट देते हैं, आप उसमें भर सकते हो ऊपर से। और प्रीपिक स्टफ, ओके। बैकपैक्स आर सब्जेक्ट टू सर्च, कोई चुरा ना ले। मतलब कोई फ्रूट्स नहीं चुरा सकता। या वी कैन गेट वन फॉर नाउ। हाउ मच इज इट? $19. Yeah, no, don't worry. It's going to be $21.66. Do you accept Apple Pay? Yeah. Okay, thank you. Oh, for sure. Okay. You guys are all set to go. Do you want a receipt printed to you? No, I'm good. Thank you so much. You're welcome. Oh, thank you. Awesome. Hey guys, how you doing? Yeah, doing well. How are you? What are you picking today? So we are planning to pick strawberries, blueberries, blackberries. Yeah, we promise we will not steal anything in our backpack. No, I saw the sign. Yeah. No, I got you. Okay. Yep. So you're picking everything, right? Yeah. Okay. So you see where the American flag is? All the way over there. Yeah. And the American flag all the way down to the White House. Uh-huh. All right. We have our best quality strawberries. Uh-huh. All right. If you want, you can try picking in this area, you know. Uh-huh. There might be much smaller and you'll have to try to find them harder. Uh-huh. All right. Right where the American flag is, my friend Hunter over there, from all the way from the back right hand side, those where our peaches are. Make sure you're not picking from the yellow caution tape, because our peaches are right. Uh-huh. Okay. If you follow the road and go all the way back and then to the left, all right, all the way over there, you have our blackberries and our blueberries, okay? Oh, sounds thank good. You. Yes, so the yellow line is caution because they're ripe, overripe, or just like not ripe? Not ripe. Okay, yes, got it. Thanks. Hey guys, how you doing? तो यहाँ पे एंट्री फी नहीं है, सो दैट मीन्स हम बास्केट बार बार भर के खा के वापस आ सकते हैं। सो दैट इज सो कूल। मतलब मैं यहाँ पे भर के नानी को दे आऊंगा, क्योंकि नानी यहाँ पे वॉक नहीं कर सकते। सो देन वी विल कम बैक अगेन। ओह, उसका मुझे नहीं पता। अच्छा, मैं वो नहीं कह रहा था, मेरा मतलब था कि मुझे लगता नहीं वो ट्रू है, क्योंकि उसके बाद तो बना जितना जितना मर्जी ले जाए। हाँ, आई नॉट श्योर, बट वील हैव टू चेक। वो तो ऑब्वियस है, पर हाँ, ये तो पक्का कि ये खराब है। दिस लुक्स नाइस यार। Oh wow, yeah. This reminds me of the incident. एक बार क्या हुआ था, मैं बॉस्टन एयरपोर्ट पे था, तो एक लड़की मुझे कहती है अटलांटा जाने से पहले get some booties in Atlanta. Remember to get some booties, like it's amazing over there. बहुत तेज हो रहा है। मुझे पता ही नहीं था, बतला। अरे मेरा roommate जॉर्जिया में कम से कम over 14 years से रह रहा है। हाँ। आपको पता है जॉर्जिया को पीच स्टेट कहते हैं।
exactly. तो उसको लगा पीच स्टेटस लेके आते हैं क्योंकि पीच का मतलब बट होता है मतलब आधे मतलब लोग पता नहीं कुछ हाँ exactly मुझे खुद नहीं पता था मुझे लगा बूटीज शूज हो गए अब सीख रहा हूँ मैं anyways so this reminds me of that anywho कौन सा लेना यार अच्छे अच्छे पीचेस लेते हैं यार बहुत अच्छे पीचेस हैं और लकीली हम टाइम पे आए हैं सो वी हैव कम हियर एट अराउंड 9 एम इन द मॉर्निंग सो लाइक अगर आप 4 बजे आओगे तो डेफिनेटली यू विल नॉट फाइंड एज मेनी फ्रूट्स एज दे आर राइट नाउ ये रेड अच्छे लग रहे हैं So done with peaches in Georgia. Now time for blackberries, blueberries, and strawberries. So I think he gave us instructions left side, huh? We got blackberries and blueberries over there. Okay. And then strawberries all the way over there. Okay. पहले क्या लेना? यही ले लेते हैं और क्या? हाँ हाँ. यहाँ पे पानी भी होना चाहिए था यार fruits मतलब धो के खाई जाओ पर नहीं खा सकते यार. Every path has some name. Ruby Prince. फ्लेवरेंच मुझे पता नहीं इन नाम के बारे में शायद ये पेड़ का नाम हो सकता है या फिर इन्होंने वैसे ही रास्ते का नाम लगाया हुआ है वहाँ पे लोग बेबी शूट भी कर रहे हैं क्या बात है सो यहाँ पे फ्रूट्स हमें खाने नहीं दिए तो दैट्स व्हाई वी आर ईटिंग बार लकीली मैं भूला नहीं हाउ इज इट यार काफी सही एंड सिंस दिस इज इंटरनेशनल योगा वीक तो माई प्रोटीन ने मुझे ना सिर्फ मसल ग्रोथ के लिए बट ओवरऑल मेंटल एंड इमोशनल फिटनेस के लिए भी बहुत हेल्प किया है जैसे मैंने नानी की शुगर क्रेविंग्स को बीट कर दिया बाय गिविंग हर माय प्रोटीन स्मूदी एज कंपेयर टू स्वीट्स अपना प्रोटीन ट्रैक करते हो हाँ मैं पूरा ट्रैक कितना ग्राम पीता हूँ कितने ग्राम खाता हूँ मैं एक्चुअली मतलब 1 ग्राम 1 per pound की कोशिश करता हूँ पर या सो दैट्स द टाइम अराउंड मेरा वेट 145 pounds है तो 145 grams And since this is Yoga Week, आप इस opportunity का best फायदा उठा सकते हैं by going to MyProtein website and using my coupon code SINGINUSA, then आपको मिलेगा 30% discount. So definitely check them out. मुझे तो ये भी नहीं पता था कि blueberries पेड़ पे उगती हैं. Yeah, वो सामने पेड़ पे. अच्छा ये है blueberries. Okay, so these are not ripe yet. मतलब कुछ red है that is definitely not ripe. But blue वाली शायद राइप है देखो यार जो ब्लू ब्राइट हो वो अच्छा होता है पर ब्राइट ब्लू दिख नहीं रहा हाँ वही कोई ब्राइट ब्लू है ही नहीं सारे लोग ले गए पहले से ही हाँ ये तो रास्पबेरीज हैं ब्लैकबेरी नहीं है ब्लैकबेरीज है पर अभी वही वो नहीं है अच्छा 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 रास्पबेरीज अभी ब्लैक नहीं हुई मतलब ब्लैकबेरीज अभी रेड मतलब ब्लैक नहीं हुई समझ गए अब हाँ दैट इज ब्लैकबेरी या उनका मैंने देखा था स्टॉक यार गेम स्टॉक साथ एज अ मीम स्टॉक ऊपर जा रहा था हाँ उससे मतलब ब्लैकबेरी एएमसी गेम स्टॉक की तरह बहुत पैसा कमाने वाला स्टॉक है वो अब मीम से ही ऊपर जा सकता है जहां तक अंदाजा है अभी तो क्लोवर स्टॉक भी बहुत ऊपर चला गया देखा ये भी सारी स्ट्रॉबेरीज हैं पर ये राइप नहीं है ना या दिस इज होल रो ऑफ स्ट्रॉबेरीज वैसे फार्म्स कैसे कैसे लग गए थानू अच्छे लेकिन ये फ्रूट ले बास्केट पर नहीं ले अच्छा बास्केट पर के लेके आवा हां उन्हीं देर तुसी खा लो ये फ्रेश मतलब फार्म मेड आइसक्रीम्स हैं यार काफी अच्छी हैं स्ट्रॉबेरी ब्रेड भी होती है वो पता ही नहीं था दिस इज सो कूल यार
blueberry bread, strawberry bread. पंजाब के वेल की याद दिलाता है यार. सो कूल. ट्रैफिक जैम रोड पे होता है पर उन्होंने सारी बेरीज के जैम को ट्रैफिक जैम कह दिया. फिक्स पता क्या डेट्स के सिमिलर होती हैं. डेट्स के सिमिलर. ओके लाइफ इज बेटर इन द कंट्री क्योंकि फार्म्स में काफी काम होती है. लाइफ फार्मी फार्मर. So, हर फ्रूट का सीजन है. दीज आइसक्रीम्स हैव एनी शुगर, एडेड शुगर और जस्ट नेचुरल शुगर? They're all made here. All made here. So, I'm pretty sure there's a little bit added. Okay, it's okay. So, we can have kid size. Kid size. So I have a kid size vanilla, kid size chocolate, and kid size strawberry. Anything else? No, just one mixed stuff. Oh, I'm sorry. I thought you mixed meant different ones. No, sorry. We pre-scoop it. Oh, it's so one. It's only one flavor. I'm sorry. Okay, then strawberry is fine. Strawberry. I thought sorry. It's all mixed. All right. Is that one. It for you? Yeah, just strawberry. Oh, thank you. So I read inside in the farm that it's written countryside life is the best. It's better than city life. So what are the advantages of living in country as compared to here? I mean, I feel like you just get outside more. You'll enjoy it more here. Oh. So instead of like more around like big buildings, you have more like outside the wilderness. Oh, wow. That is so cool. Thank you so much. Have a nice day. You too. Thank you. So what are the pros of living in countryside as compared to city? I guess there's kind of less people. Oh. And it's just like more quiet. Uh-huh. Yeah. Oh, thank you. Uh-huh. Yeah, finally got ice cream. Bam ni megani. Khan ni dadda kuch bhi. Ice cream wale pote ho joge. Wo gayi moti te kehte ni main vyah nahi karana moti ho jayenge. Dadda ki hai. Pada khani te khila je cha. Inne tarsa tarsa ke khilanda hai tar. चंगा फिर है. कैसी नानी आइसक्रीम? बहुत अच्छी है. अच्छी है. हाँ. ओके दे दो बस. तो नहीं खानी. आज सन नहीं है तो ये मुरझाया हुआ है बट यहाँ पे कहते हैं कि सनफ्लावर भी पिकअप कर सकते हैं. इंडिया के फार्म्स में ज्यादा ऐसी पिकअप करने की चीज नहीं होती ना अपने. हाँ. मतलब ग्रेन्स और फाइबर टाइप स्टफ होता है तो. हाँ एग्जैक्टली कभी मौका नहीं मिला वहाँ पिकअप करने का. यहाँ पे इनका रेवेन्यू ऐसे होता है कि उगा देते हैं और आके जो बंदा ले लो. हाँ. अपने यहाँ रेवेन्यू अलग होता है ना फार्मर्स का मतलब हार्वेस्ट करके और मार्केट जाके देना होता है. हाँ. स्ट्रॉबेरीज आर सो रेड एंड ब्राइट दे लुक ग्रेट यार. सही है. हम बिल्कुल सही टाइम पे आए थे. बारिश शुरू होने लगी और अभी हम 11 AM पे निकल रहे हैं और अगर हम 12 PM आए होते तो वी वुड नॉट हैव बीन एबल टू फाइंड एनी फ्रूट क्योंकि सारा फ्रूट जा चुका होता. सो दैट वाज द परफेक्ट टाइमिंग. दे रहा हूं नानी. छोटी है लेकिन बहुत टेस्टी है. हाँ राइट. मतलब ये शॉप से बहुत बेटर है फ्रेश विदाउट एनी मतलब केमिकल्स. इतनी मीठी स्ट्रॉबेरी तो मैंने खाई नहीं कभी. हैं अल्लाह अंगूर खा रहा हूं मैं. क्या बात है. Thank you.